हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू टैड मैथ्स। हिंदी के व्यंजन पढ़ना सीख रहे हैं हम लोग और आज हमारी टर्न है सीखने की। ब से शुरू करते हैं। ये है ब ब ब द साउंड इज ब से क्या क्या होता है? ब बतख, ब त ख बतख, ब बकरी। ऑलराइट, ये है भ की साउंड भ, और इससे क्या क्या शब्द हो सकते हैं? भालू, भ। ये भ से भारत। ऑलराइट, नाउ दिस इज म, ये है म से क्या क्या हो सकता है? मछली, और म से मगर, मगरमच्छ होता है ना, मगर, म साउंड है म। ऑलराइट, अब आप इसकी प्रैक्टिस करो, रीड इट अगेन एंड अगेन सो दैट आप परफेक्ट हो जाओ, और नेक्स्ट वीडियो में हम और आगे वाले व्यंजन सीखेंगे। टिल देन कीप प्रैक्टिसिंग।